Welcome students, welcome to computer class. I am your teacher Nitesh Kumar. So this is the video for class 6 and today we read your book. Today we gonna read chapter number 5. We already complete chapter number 1, 2, 3, 4 for you in the video session, also in class. This chapter is Visual Effects in MS PowerPoint Part 1. As I all know, this chapter is too long and very some and there is so many new features is also available. So we have to make part 2 video for this lesson also. First of all, we have to understand the chapter name Visual Effect in MS PowerPoint. Visual effect means a effect which must be visualized. Okay, इट इम्प्रेस द आवर व्यूअर, व्यूअर्स को इम्प्रेस करने के लिए एक बढ़िया सा इफेक्ट होना चाहिए एंड इट मस्ट बी सो मेनी एनिमेटेड, वो काफ़ी ज़्यादा एनिमेशन से भरा होना चाहिए. दैट इज दैट्स वाई वी आर यूजिंग द MS PowerPoint एंड MS PowerPoint ऑल्सो गिव यू टू एक्सप्रेस योर ऑल आइडियाज एंड व्यूज. जितने भी आइडियाज हैं आपके पास सब लगा दीजिए. MS PowerPoint आपको पूरा इंडिपेंडेंट देता है. इट्स गिव यू फुल फ्रीडम टू अप्लाई योर ऑल द आइडियाज एंड व्यूज. यहाँ इतने ऑप्शंस हैं कि हम अपने सारे आइडियाज और व्यूज को यूज कर सकते हैं. सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड इन दिस चैप्टर. फर्स्ट ऑफ ऑल द इंट्रोडक्शन ऑफ दिस चैप्टर. MS PowerPoint provide various text, objects and slide formatting feature. MS PowerPoint क्या है? हम लोग को बहुत सारे text, various text. तो आप कहोगे text तो एक ही होता है. नहीं, text के design की बात हो रही है, यहाँ पे formats की बात हो रही है, font की बात हो रही है. We can use so many different type of text format with the help of PowerPoint. We can use so many different type of text which is more improved than the previous one and more better than the previous one, more attractive than the previous one. Objects, we can use so many objects with the help of placeholders. We have so many extra objects also in PowerPoint. Okay, slide formatting features. Slide, first of all we have to understand what is a slide. Every page which we use in PowerPoint is known as slide. हर पेज जो हम पावरपॉइंट में यूज करेंगे वो क्या कहलाएगा? स्लाइड. टू एड अ विजुअल इफेक्ट विच हेल्प टू इनहेंस द लुक ऑफ अ प्रेजेंटेशन. हम इसमें एक विजुअल इफेक्ट ऐड करेंगे जो क्या करेगा? लुक को बढ़ाएगा. किसके? द प्रेजेंटेशन के. इट गोना इम्प्रूव द इनहेंस द लुक ऑफ अ प्रेजेंटेशन. हमारे प्रेजेंटेशन को बहुत ही बेहतर बनाने के लिए हम लोग इसका यूज कर रहे हैं. किसका? विजुअल इफेक्ट का. किसके साथ? पावर पॉइंट के साथ. And remember one thing, always remember the logo. This will help you to always when you open or you want to start the PowerPoint, logo को हमेशा याद रखिएगा. क्योंकि कभी कभी क्या होता है, हमने लैब में अक्सर देखा भी है, होता क्या है कि बहुत सारे लोग जो होते हैं वो गलती से मेन फाइल को डिलीट कर देते हैं या वो हाइड हो जाता है. सो इन दैट केस द लोगो विल हेल्प यू टू ओपन द फाइल. एंड नाउ वी टूडे स्टार्ट आवर चैप्टर and see whatever we have to read and how can we do all these things. First of all, we have to know how to start the PowerPoint in Windows 7. Okay, so first of all click on start button. Where we have the start button, always we have the start button on this area. हम लोग को start button कहाँ मिलता है? इस area में हमेशा. Click on all programs. When we click on the start button, we have a list. जैसे हम लोग start button पे दबाते हैं, एक list मिल जाता है. उस list पे हम लोग क्या कर सकते हैं? उस list पे हम लोग को क्या ढूंढना है? All program को. We have to search and click on all program. And then find and select Microsoft Office. Then you have to search for the Microsoft Office. Because MS PowerPoint is the part of Microsoft Office. MS PowerPoint किसका पार्ट है? Microsoft Office का. So we have to search and select the Microsoft Office. Then click on PowerPoint. Okay.
After this step, you have a window of PowerPoint. One more time, you have to, when you have the PowerPoint with this logo, PowerPoint आपको जहां मिलेगा वहां पर ये logo fix होगा ही होगा. Okay, तो हम लोग चलते हैं chapter की ओर, क्या क्या करना है देखते हैं. So this is a PowerPoint window. ये एक PowerPoint window इसमें खुला हुआ है, ठीक है. मैं आपको इसी को मूव करके आपको दिखा रहा था कि किस तरह से काम होते हैं. कुछ एनिमेशंस भी इसमें थे जो आपको अच्छे लगे होंगे, ठीक है. सो नाउ वी मूव फॉरवर्ड एंड आई एम गोना शो यू हाउ टू टेक अ न्यू पेज. फॉर टेकिंग अ न्यू पेज यू हैव टू गो इन फाइल टैब. फर्स्ट ऑफ ऑल आई हैव टू क्लियर द विंडो. मैं इस विंडो को पहले थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ. दिस एरिया इज नोन एज टाइटल बार. वाई इट्स नॉन एज टाइटल बार, बिकॉज यू हैव द नेम ऑफ द फाइल, समटाइम द नेम ऑफ द प्रेजेंटेशन ऑल्सो. फॉर एग्जाम्पल पावर पॉइंट एंड दिस फाइल नेम इज विंडोज. इस फाइल का नाम मैंने विंडोज रखा है, ये अपने आप विंडोज नहीं लिया था, इसको मैंने विंडोज रखा है. वी कैन चेंज द फाइल नेम ऑल्सो. ओके, सो ये क्या करता है, फाइल का नाम दिखाता है, दैट्स वाई इट इज अ टाइटल बार. देयर इज सम कंट्रोल्स, मिनिमाइज, रीस्टोर एंड क्लोज ऑप्शन. ओके, minimize, restore and close option. There is also the help option. It will help you so in so many activity which you want to create, which you want to do with the PowerPoint. कभी कभी क्या होता है कि कुछ चीज़ों के बारे में हमको नॉलेज नहीं होती है. सो इन दैट केस द हेल्प बटन विल हेल्प यू. कैसे काम करता है, क्लिक ऑन हेल्प बटन. फॉर एग्जाम्पल मुझे सेव करना नहीं आता, मान लेते हैं. तो सेव मैंने लिखा इन पावर पॉइंट और सर्च बटन को दबा देते हैं. नाउ ही विल गिव यू द स्टेप हाउ कैन वी सेव अ फाइल. एक फाइल को कैसे सेव करना है उसका सारा तरीका यहाँ पे आपको मिल जाएगा. ओके, सो दिस इज द वे हाउ कैन वी यूज द हेल्प बटन. ओके, नाउ वी मूव फॉरवर्ड. चैप्टर में एक्चुअली करना क्या है, फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू टेक अ न्यू पेज. हाउ कैन वी टेक अ न्यू पेज. फॉर टेकिंग न्यू पेज यू हैव टू गो इन फाइल टैब, देन गो इन न्यू ऑप्शन एंड व्हेन यू क्लिकिंग ऑन द न्यू ऑप्शन देयर इज सो मेनी पेज ऑल्सो अवेलेबल विद दिस वन, इट्स ऑलरेडी क्रिएटेड. तो आप चाहो तो ब्लैंक प्रेजेंटेशन भी ले सकते हो या आप चाहो तो कुछ अदर भी ले सकते हो. ओके, सो चलिए एक काम करते हैं, पहले मैं एक अदर वाला लेता हूँ. फॉर एग्जांपल मुझे ये पसंद आ रहा है तो मैं इस पर क्लिक करूँगा. व्हेन आई क्लिकिंग ऑन दिस वन तो इसके साथ इसके चार टाइप भी मिल जाते हैं हमको. आपको इनमें से चारों, अगर मान लीजिए मैंने ये लिया था, अब मुझे इनके टाइप जो मिले वो पसंद है तो मैं उनमें से कोई चूज़ कर लेता हूँ. फॉर एग्जाम्पल मुझे ये चाहिए, मैंने ये लिया एंड देन क्लिक ऑन क्रिएट बटन एंड यू सी दिस पेज इज हियर. एक फ्रेश न्यू पेज आ गया है. अब थोड़ा टाइटल बार पे एक बार नजर डालते हैं. यहाँ पे नाम चेंज हो गया है, हो गया ना, प्रेजेंटेशन टू पावर पॉइंट हो गया. इस एरिया को हम लोग कहेंगे क्विक एक्सेस टूल बार. इस एरिया को हम लोग क्या कहेंगे, क्विक एक्सेस टूल बार. दीज आवर टैब्स, कलेक्शन ऑफ ग्रुप. एवरी टैब हैज हिज ओन कलेक्शन ऑफ ग्रुप. फॉर एग्जाम्पल दिस इज द होम टैब ग्रुप. नाउ दिस इज द इंसर्ट टैब ग्रुप, डिजाइन टैब ग्रुप. दिस इज सो मेनी, वी ऑलरेडी रीड दिस थिंग इन प्रीवियस क्लासेस. हम लोग पहले भी पिछले क्लासेस में ये सब पढ़ चुके हैं, इन क्लास 5 आई थिंक. ओके, सो दिस इज अ फ्रेश न्यू विंडो. एक बार पेज ले लिए हैं उसके बाद भी हम चाहें तो उसमें चेंजेस कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ डिजाइन टैब. मान लीजिए मुझे ये लिया हुआ था, ये वाला है, मगर मुझे अब ये पसंद है, मैं ये ले लेता हूँ. सो जो भी आपको चाहिए हम लोग चेंजेस कर सकते हैं. बट वी आर हियर फॉर द अदर थिंग्स. ये चीज़ें हमने पहले भी पढ़ी हैं. तो चलिए पहले कोई एक हेडिंग दे देते हैं ताकि उनको आसानी हो बाद में काम करने में. फॉर एग्जाम्पल यहाँ एक हेडिंग दे देते हैं मैं, क्लास 6. एक सब टाइटल भी दे देते हैं, स्कूल वर्ल्ड. ओके, नाउ दिस इज द हेडिंग एंड टाइटल. एज यू ऑल नो किसी भी काम को करने के लिए उसको सेलेक्ट करना जरूरी है. फॉर एग्जाम्पल आई एम सेलेक्टिंग दिस वन और अभी मैं इसका थोड़ा सा कलर चेंज कर देता हूँ, डिजाइन चेंज कर देते हैं थोड़ा.
ओके, एवरी ऑब्जेक्ट हैव हिज ओन फॉर्मेट, हर एक जो ऑब्जेक्ट होगा उसका एक अपना फॉर्मेट खुलेगा, हर वर्ड जो एक है ये एक ऑब्जेक्ट कहलाएगा। चलिए यहाँ पे भी कुछ मॉडिफिकेशन कर सकते हैं हम लोग, टेक्स्ट स्टाइल भी हम लोग के पास है बहुत सारे, ग्लो है, ट्रांसमिशन इफेक्ट्स हैं, है ना। और चलिए इसका कलर फिर से चेंज करते हैं, अभी अच्छा दिखेगा। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी यूज दिस वन। स्कूल वर्ल्ड को भी थोड़ा सा डिजाइन कर देते हैं, इसके लिए भी एक कलर चूज कर लें, थोड़ा सा इसका साइज भी इनहेंस कर दें, वी कैन ऑल्सो एड द 3D इफेक्ट विथ वन, आई एम एडिंग अ 3D इफेक्ट, नाउ यू सी। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी डिजाइन आवर टेक्स्ट विद द हेल्प ऑफ हिज फॉर्मेट, एवरी ऑब्जेक्ट हिज हैव हिज ऑन फॉर्मेट। नाउ वी मूव फॉरवर्ड, we are here with our first topic is slide master, first topic is slide master, how can we get the slide master। so for getting slide master you have to go in view tab, humko view tab mein jana hoga aur click karna hoga masters views group ke andar slide master ko, how can we get it, go in a view tab, master view, क्लिक ऑन स्लाइड मास्टर। व्हेन यू क्लिक ऑन स्लाइड मास्टर, जो भी स्लाइड लेआउट हमको वहां मिलते थे वो सब यहाँ पे खुल जाएंगे, ठीक है। अब हम कोई भी एक स्लाइड लेआउट को चूज कर लेते हैं, मान लीजिए मैंने इसे चूज किया है और मुझे इसमें कुछ एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट्स चाहिए, तो मैं एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट असाइनमेंट कर सकता हूँ इसमें इंसर्ट प्लेस होल्डर के हेल्प से। फॉर एग्जाम्पल मुझे इसमें स्मार्ट आर्ट का एक एरिया चाहिए था, तो मैंने एक ऐड कर दिया है स्मार्ट आर्ट का एरिया यहाँ पर। चलिए देखते हैं काम बना या नहीं, फॉर सो द वर्क इज डन इज नॉट और नॉट, क्लोज द, हमारा काम हुआ या नहीं इसके देखने के लिए भी हमें इसको क्लोज करना पड़ेगा, तो मैंने इसको क्लोज कर दिया है, ठीक है। चलिए एक न्यू पेज लेकर देखते हैं क्या काम बना है हमारा। यस, देखिए यहाँ पर एक स्मार्ट आर्ट का एरिया आ गया है, इसको हम लोग फिर से इसमें एक स्मार्ट आर्ट डाल ही देते हैं। नाउ यू सी देयर इज अ स्मार्ट आर्ट, आई एम चेंजिंग द कलर ऑफ ए स्मार्ट आर्ट, स्मार्ट आर्ट का कलर चेंज कर देते हैं, पहले थोड़ा डिजाइन चेंज कर देते हैं। नाउ आई एम चेंजिंग द कलर ऑफ ए स्मार्ट आर्ट, दिस वन इज लुकिंग गुड। नाउ यू सी वी कैन चेंज द कलर ऑफ ए स्मार्ट आर्ट। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी यूज द स्लाइड मास्टर। और भी कुछ चीजें अगर आपको ऐड करना है, फॉर एग्जाम्पल मुझे इसी में कुछ और ऐड करना था, तो मैं फिर से व्यू में जाऊंगा, स्लाइड मास्टर में चला जाऊंगा, इंसर्ट प्लेस होल्डर करूंगा, और मुझे इस बार इसमें ऐड करना था पिक्चर्स को, तो मैं इसी में पिक्चर ऐड कर देता हूँ, ठीक है। मैंने पिक्चर के लिए एक प्लेस होल्डर ऐड कर दिया है, अब मैं वापस से फिर से स्लाइड मास्टर बंद करना होगा, एज यू ऑल नो। सो आई एम क्लिकिंग ऑन स्लाइड मास्टर, इसको मैंने बंद कर दिया है। ठीक है, यही पेज था, लेकिन फिर से हमको इसका लेआउट चेंज करना होगा। सो गो इन लेआउट टैब एंड वेयर वी हैव, दिस इज द फर्स्ट वन। नाउ यू सी हम लोग को बस उसी में पिक्चर वाला एरिया मिल गया है, जहां पे हम क्लिक करके पिक्चर डाल सकते हैं, तो मुझे एक पिक्चर डालना था, कोई भी पिक्चर डाल देते हैं, फॉर एग्जाम्पल मैं पावर पॉइंट का पिक्चर डालना चाहता हूँ, सो आई एम इंसर्टिंग द पावर पॉइंट पिक्चर। सो दिस इज द वे हाउ कैन वी यूज द मास्टर इफेक्ट और द मास्टर स्लाइड मास्टर। नाउ द एनिमेशन, हाउ कैन वी यूज द एनिमेशन। सो फॉर यूजिंग एनिमेशन रिमेंबर वन थिंग, फर्स्ट सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट, सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट, और यू कैन ऑल्सो सेलेक्ट द ऑब्जेक्ट लाइक दिस, यू सी द बॉक्स इज कवर हिज बॉक्स। नाउ गो इन अ, देयर इज अ टू वे टू डिजाइन एनीवन फॉर ट्रांसमिशन, we are using transmission and animation both the any one of them, or we can using the both one. So I am using from the transmission first,
I am giving an effect like crush. Now you see, this is the effect of crush. Or if you don't like this one, then I am giving the different effect. Okay, if you like this one, then simply click on this one. अगर आपको पसंद आया सिंपली इस पर क्लिक कर देना है. अब मैं इस पर एक एनिमेशन भी डालना चाहता हूँ, तो मैं एनिमेशन टैब में चला गया हूँ. आई एम क्लिकिंग ऑन एनिमेशन टैब. अब मुझे इसमें एक एनिमेशन डालना था, तो सेलेक्ट द टेक्स्ट, टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेंगे हम लोग और एनिमेशन में चले जाएंगे. चूज द एनी एनिमेशन फ्रॉम हियर. नाउ यू सी द एनिमेशन वर्क इज डन. इफ यू डोंट लाइक दिस एनिमेशन, अगर आपको यहां से पसंद नहीं आ रहा है, then we have the more enhanced effect, more emphasis effect. There is so many effect which we have. और मैंने लगता पहले भी आपको ये चीज़ बताई हुई है. जो भी आपको पसंद आएगा उसके बाद क्लिक ओके. नाउ यू हैव, देयर इज अ टू एनिमेशन विद दिस टेक्स्ट. अगर आपको यहां से भी ना दिखाई दे, व्हेन देन क्लिक ऑन एनिमेशन पैन. नाउ यू सी देयर इज अ टू इफेक्ट ऑन द दिस वन. इसमें हमने दो तरह के इफेक्ट लगा रखे हैं. तो इस तरह से हम लोग हर एक पेज पे भी एनिमेशन कर सकते हैं. नाउ आई वांट टू डू द एनिमेशन ऑन दिस पेज. सो सिंपली गो इन दिस पेज, क्लिक ऑन दिस बॉय, दिस स्मार्ट आर्ट एंड चूज द इफेक्ट फॉर दिस वन. नाउ यू सी, चूज द इफेक्ट फॉर दिस पिक्चर. This effect is not good. आपको ये effect मान लीजिए ये 2 नंबर मुझे पसंद नहीं आया, तो 2 को select करना है. Simply click on the delete button, okay? From your keyboard. अगर आपको पसंद नहीं आया तो उसे delete भी कर सकते हैं. जरूरी नहीं है कि एक बार आ गया then आ गया. Now this one is good. अब हम लोग देखेंगे कैसे. For show all the effects, simply click the F5 from your keyboard. Or if you don't wanna do this, then go in a view option. And there is a slide show view, normal view, slide show view. Where is the slide show view? There is not. Oh, it's a special tab for the slide show. So I'm going it and play it. Now you see. You see, this type of effect we can add it at here. So, there is the way how can we add the animation in your presentation.